ये मारुति BS6 है। इसका टाइमिंग ऐसे है, ये कार्टर ऊपर कर देंगे, इसके साथ टॉप पे आ जाएगा पिस्टन। एक यहाँ पे डिस्क चैन के डिस्कलर के साथ ये बिंदु पे लगा देंगे, एक यहाँ पे डिस्कलर के साथ लगा देंगे, यहाँ पर नीचे भी डिस्कलर के साथ लगा देंगे। डिस्कलर और बाकी पीछे जो है ये निशान से इसके बराबर कर देंगे। बाकी इधर के यहाँ के निशान से ये बराबर कर देंगे। ये मारुति डिजायर है 2000 BS6 है। इंजेक्टर 8 इंजेक्टर वाली है।